वालों हो जाएं तैयार। अगले 3 दिन मौसम लेने वाला है नया रुख। गर्मी भी होगी, तेज हवाएं भी चलेंगी और कहीं कहीं बूंदाबांदी भी होगी। कराची में आइंदा 3 रोज के दौरान मतला जुजवी अबरलूद रहने का इम्कान है, जबकि मौसम गर्म और मरतूब रहेगा। महकमा मौसमियात के मुताबिक शहर में समुद्री हवाओं के बहस तेज झक्कड़ भी चल सकते हैं। माहिरीन का कहना है कि रात और सुबह के औकात में कराची के मुख्तलिफ इलाकों में हल्की बूंदाबांदी भी मुतवक्को है, जो गर्मी की शिद्दत को कुछ हद तक कम कर सकती है। ताहम दिन के वक्त दर्जा हरारत 34 से 36 डिग्री सेंटीग्रेड के दरमियान रहने का इम्कान है। सिर्फ कराची ही नहीं बल्कि सिंध की सहेली पट्टी पर भी जुजवी अबरलूद मौसम, तेज हवाएं और हल्की बूंदाबांदी मुतवक्को है। दूसरी जानब सिंध के बेशतरी जिला में मौसम गर्म और खुश्क रहने की पेशगोई की गई है। महकमा मौसमियात के मुताबिक जैकबाबाद, दादू, कुंभरशोदाकोट और लाड़काना में गर्दलूद हवाओं के साथ हल्की बारिश का भी इम्कान है, जिससे मकामी मौसम में अचानक तब्दीली आ सकती है। तो कराची और सिंध के रहायशी मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल से बाखबर रहें और मज़ीद अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।